मोटो टॉर्क का एग्जॉस्ट है। भाई वाइब्रेशन तो मुझे फील नहीं हो रहा है, काफ़ी स्मूथ चल रही है बाइक। ये भी पटाखे छोड़ती है। सो हेलो एंड वेलकम बैक टू चैनल। तो गाइज आज है हमारे पास 3 GT 650 और तीनों बाइक में अलग अलग एग्जॉस्ट लगा हुआ है। मैं आपको एक एक करके इन तीनों का एग्जॉस्ट सुनाने वाला हूँ, आप लोग बताना कि कौन सा एग्जॉस्ट सबसे अच्छा लगा है। तो स्टार्ट करते हैं। इस वाले बाइक का मैं सुनाने वाला हूँ आपको एग्जॉस्ट। तो बाइक को ऑन करते हैं। तो ये इसका नॉर्मल है। अभी थोड़ा सा रैप करते हैं। और अभी हम लोग सुनने वाले हैं रेड रोस्टर का आवाज़। इस वाले GT में लगा है रेड रोस्टर, उसमें लगा है मोटो टॉर्क और इसमें लगा है रेड रोस्टर। इसका आवाज़ सुनते हैं। ये इसका नॉर्मल है। ये वाला जो GT है कोड 6 ट्यून्ड है और इसका आप लोग बताना कि कमेंट सेक्शन में कि कैसी आवाज़ है। और इसमें लगा हुआ है AEW01 का एग्जॉस्ट, ये भी कोड 6 ट्यून्ड है। ये इसका नॉर्मल है। AE01 का फुल सिस्टम इसमें लगा हुआ है। तो इसमें AE01 का एग्जॉस्ट लगा हुआ है। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना कि तीनों में से कौन सा सबसे ज़्यादा लाउड है। तो अभी मैं इसको चला के चेक करने वाला हूँ कि क्या वाइब्रेशन वगैरह रहने वाला है, क्या फील होने वाला है। ये एग्जॉस्ट चेंज होने के बाद वाइब्रेशन बढ़ा है या फिर नॉर्मल है। तो चलाते हैं सबसे पहले मोटो टॉर्क। तो ये मोटो टॉर्क का एग्जॉस्ट है। भाई वाइब्रेशन तो मुझे फील नहीं हो रहा है, काफ़ी स्मूथ चल रही है बाइक और आवाज़ भी लाउड है। एक बार यहाँ लेते हैं। तो इस वाले बाइक में पटाखे नहीं छोड़ रहे हैं, काफ़ी स्मूथ चल रही है। काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा है इस वाले बाइक का। और अभी चलाने वाले हैं रेड रोस्टर। तो रेड रोस्टर का देखते हैं क्या रहने वाला है परफॉर्मेंस। और ये न्यू मॉडल वाली GT 650 है, सिल्वर वाली। तो बाइक को स्टार्ट करते हैं। भाई साहब इसका तो बहुत ज़्यादा लाउड है। ये इसका नॉर्मल है। और अभी चलते हैं आगे। भाई साहब ये तो पटाखे छोड़ रही है। पावर वगैरह तो मुझे सेम ही फील हो रहा है। भाई अंकल जी डर गए। ये वाली कोड 6 ट्यून्ड है, इसलिए ये इसमें पटाखे छोड़ रही है वाली बाइक। लेकिन काफ़ी मज़ा आ रहा है इसको चलाने में।
भाई साहब क्या ही मस्त एक्सपीरियंस रहा है। तो गाइस अभी मैं चलाने वाला हूँ A101 सॉरी A101। तो ये इसका नॉर्मल एग्जॉस्ट है। ये भी पटाखे छोड़ती है। इसमें फुल सिस्टम लगा हुआ है। इस वाले बाइक में AW01 का फुल सिस्टम लगा हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छा पटाखे छोड़ती है। थोड़ा सा लगाते हैं इसको। भाई साहब तीनों का नेक्स्ट लेवल था, लेकिन मुझे जो सबसे ज़्यादा लाउड लगा है वो लगा है ये रेड रोस्टर का। ये भी काफ़ी ज़्यादा लाउड है, लेकिन स्मूथ एक्सपीरियंस तो पावर तो तीनों में सेम ही लगा है। इन तीनों में से सबसे जो लाउड लगा है वो इसका और फिर इसका लगा है। इसमें लगा हुआ है AW101, इस वाले में लगा हुआ है मोटो टॉर्क। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना कि इन तीनों एग्जॉस्ट में से जो सबसे ज़्यादा लाउड है वो आपको कौन सा लगा। और वैसे चलाने में तो तीनों बाइक बिल्कुल स्मूथ चल रही थी। तो गाइस कमेंट सेक्शन में बताना नेक्स्ट वीडियो में किस टॉपिक पर बनाऊँ। तो ऐसे ही मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।